कि जसी संगत करो लाग बसी रंगत आसी। अभी संगत को तो साव मोटो एक उदाहरण दूं कि जिया आपने कोई लुगाई हुए भी के 5 वर्ष को टाबरे बिन खांसी आ रही है, बिकी खांसी कौन टमरी, अरे बिन कोई मंदिर को पुजारी मिल जाए, अरे बा पूछ ले महाराज हमारा छोरा ने खांसी आवे कोई उपाय बताओ ना। मंदिर को पुजारी कहीं कैसी कि ठाकुर जेड़ा मंदिर मुंह 5 तुलसा का पत्ता तोड़ लिया, अरे दही में बांट थारा छोरा ने पदे गंडगी लगाया खांसी के तो उब्बी गंद रहे। अब बात तो कह रहे मंदिर को पुजारी, अरे बाई लुगाई जे आ बात कोई पिंटिया मेला ने पूछ ले जना कि हमारा छोरा ने खांसी आवे कोई उपाय बताओ ना। बोई कैसी दोहे आंगल ताती कर देते हैं, अच्छा ठम्मे दोन्या हुई है खांसी, ऐसी बात को नहीं है खांसी कंठ में खांसी दोन्या हुई ठम्मे। पर अब आ विचार अपन करनो है कि 2 आंगल ताती कर ठामणी है, तुलसड़ा पत्ता उठामणी है, गेला सब का एक होना है, बड़ना सही ठूटिया में मरिया पर तो लाडू शांका ही होना है। पर मृत्यु मृत्यु में फर्क है, मौत मौत में फर्क है। कोई ने शोरीर कोई ने दोरी ए कर्मा का पड़े। तो सुग्रीव संगत करी है राम की, बांदर फौज बनी है। सुग्रीव राम की संगत करी तो कह बांदरों की सेना बन गई। अच्छा बांदरों कहीं कर लिया कोई को देखो कहीं पुष्कराला मेला में 2 बांदर एक एक दिन संकल का लेट रखे है, डम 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 बसंती, और बसंती यहाँ कर रही है, अरकना यहाँ कर रही है। पर संगत राम की, संगत राम की 10 माथाड़न जार हरा दियो लंका के मायने। ए मजा है संगत का।